सहस्रकारे मंगलम अरिहंता मंगलम सिद्धा मंगलम साहो मंगलम केली पनतो धूम मंगलम चत्तारे लोभितमा अरिहंता लोभितमा सिद्धा लोभितमा साहो लोभितमा केवड़ी पनतो धूम लोभितमा चत्तारे शरणं पौजामि अरिहंता शरणं पौजामि सिद्धाशरणं पौजामि साहो शरणं पौजामि केवली पनतो धूम शरणं पौजामि चार शरण चार मंगल चार उत्तम करे जे भव सागर से तरे थे सकल कर्म नवाणे अंत मोक्ष तना सुखरे अनंत भाव धरी ने जे गुण गाय ते जीव तरी ने मुक्ति जाय संसार माई शरण त्याग अवर शरण नहीं कोई जे नर नारी आदरे तेने अक्षय अविचल पद होय अंगूठे अमृतव से लब्धि तना भंडार गुरु गौतम ने समरिये तो सदाए मनोवांछित फल स्वीकार करो खरो अंतर माथी एने शुद्ध पर्याय प्रगट थाय अंतर माथी तो एने स्वीकार करो छे त्रिकाण शुद्ध द्रव्य पोते शुद्ध ने बधी रीते शुद्ध छे एनो स्वीकार करो छे ए पोते अंदर एवी जातनी अंतर माथी प्रतीक प्रगट थाय एनी शुद्ध पर्याय प्रगट थाय एनी स्वानुभूति प्रगट थाय तो वास्तविक एने स्वीकार करो छे नहींतर एने बुद्धि थी विचार करीने स्वीकार कर्यो छे खरो स्वीकार तो एने कहेवाय के त्रिकाली द्रव्य पर बराबर श्रद्धा था यथार्थ के हूँ तो अनादि अनंत शुद्ध बधी रीते शुद्ध छु पारिणामिक भाव अनादि अनंत शुद्ध छे एने ते द्रव्य गुण पर्याय बधी रीते शुद्ध छे एम प्रगट पर्याय में शुद्धता छे बाकी बधी रीते शुद्ध छे એવી જાતની એને પ્રતિ દ્રઢ થાય ને એ જાતની પરિણતિ પ્રગટ થાય તો એને સ્વીકાર કર્યો છે એની દ્રષ્ટિ દ્રવ્ય ઉપર જાય છે જ્ઞાનમાં બધું જાણે છે દ્રષ્ટિ દ્રવ્ય ઉપર જાય અને નાયકની ભેદ જ્ઞાનની પરિણતિ નાયકની નાયક ધારા પ્રગટ થાય સ્વાનુભૂતિ થાય તો એને સ્વીકાર કર્યો છે દ્રવની દ્રષ્ટિમાં દ્રવ્ય ગુણ પર્યાયના ભેદ પાડીને જાણતું નથી એ તો એક દ્રવ્ય પર દ્રષ્ટિ મૂકે છે એમાં એને બધું ભેગું આવી જાય એને એ જુદું નથી ભેદ પાડીને દ્રષ્ટિ ભેદ નથી પાડતી જ્ઞાનમાં બધું જાણે છે જ્ઞાન પણ બે વર્તમાનમાં અભેદ થઈ જાય છે ને ઓકાલમાં તો સહાનુભૂતિ વખતે તો જ્ઞાન અભેદ એટલે જ્ઞાન પોતાને જાણે છે જ્ઞાન તો પોતાના ગુણોને જાણે છે પોતાની પર્યાયને જાણે છે એ પર ને બહાર ઉપયોગ જતો તો એ જતો નથી બાકી પોતે પોતાને સ્વને જાણે પોતાના ગુણોને જાણે પોતાની પર્યાયોને જાણે છે દ્રષ્ટિ અભેદ છે પણ જ્ઞાન તો બધું અભેદ ભેદ બેને જાણે છે દ્રવ્ય પોતે અનાદિ અનંત એમાં ગુણના ભેદ વસ્તુ ભેદ નથી પણ લક્ષણ ભેદ છે એને પર્યાયમાં અંશ અંશીનો ભેદ છે એ જેમ છે એમ દ્રવ્યનું સ્વરૂપ જ્ઞાન બરાબર જાણે છે સ્વાનુભૂતિ વખતે અભેદ થઈ જાય છે એટલે એ કાંઈ જાણતો નથી એવું નથી એમ કે એક કાંઈ ગુણ પર્યાયને એ કાંઈ જાણતું નથી જ્ઞાન એવું નથી સ્વાનુભૂતિ વખતે એને બધું જાણે છે સ્વાનુભૂતિમાં પોતે દ્રવ્યને અભેદ જાણે છે ગુણના ભેદ જાણે છે એનું વેદન જાણે છે સ્વાનુભૂતિમાં શુદ્ધ પર્યાયને જાણે છે જ્ઞાન બધું જાણે છે જ્ઞાન પોતાની અનુભૂતિની પર્યાયને જ્ઞાન ન જાણે તો બીજું કોણ જાણે છે જ્ઞાન બધું જાણે છે અભેદ થઈ જાય એટલે કાંઈ જાણતું નથી એની વેદનની પર્યાયને પણ જાણતું નથી એમ નથી જાણતો થકો વિકલ્પ નથી નિર્વિકલ્પ છે આકુલતા નથી રાગ નથી શાંત દશા શાંતિમય દશા આનંદમય દશા મે જાણતો થકો લીન છે આત્મા પંતોડમજી સાહેબ ફરમાતે હૈ કે પ્રદેશ કા તો પ્રત્યક્ષ બના હોતા નહીં અનુભવ કે કાલ મેં માત્ર રાગ કા રહિત જો દશા અંતર મેં આઈ હૈ
उस राग रहित दशा में ही आनंद का वेदन रहकर रुक जाता है ज्ञान में। प्रदेश को जानने तक कहीं प्रयोजन नहीं, ज्ञान पोते सहानुभूति नु वेदन करे छे। राग छूटी गयो एटले पोते तो पोतानुं अस्तित्व छे ने, काई शून्य नहीं थई गयो। राग छूटी गयो पण पोते आत्मा तो उभो छे, निर्विकल दशामां आत्मा उभो छे। वितरागी दशामां आत्मा राग छूटी गयो एटले अंदर थी आत्मा नी वितरागी दशा प्रकट थाय छे। अंशे राग छुट्टी पूर्ण वितराग नथी, पण अंशे वितरागी दशा छे, એટલે પોતાનું વેદન છે, પોતાની વેદનની દશાને જાણે છે। પ્રત્યક્ષ જ્ઞાન ભલે નથી, પ્રત્યક્ષ જ્ઞાન કેવળ જ્ઞાની ને છે, પ્રદેશને બધું કેવળ જ્ઞાની જાણે છે। આ પ્રત્યક્ષ નહીં હોવા છતાંય સ્વાનુભવ પ્રત્યક્ષ છે, મતિશ્રુત પરોક્ષ હોવા છતાં પણ એ સ્વાનુભૂતિ એની પ્રત્યક્ષ છે। વેદન અપેક્ષા એ પ્રત્યક્ષ છે, એ કઈ કોઈને પૂછવા જવું પડતું નથી। સ્વાનુભૂતિ વેદન અપેક્ષા એ પ્રત્યક્ષ છે। રાગ છૂટી ગયો એટલે શૂન્ય થઈ ગયો એમ નથી, રાગ છૂટી ગયો તો અંતરમાં જે આત્મા વિતરાગી રૂપે નિર્વિકલ્પ રૂપે હતો એ આત્માની સ્વાનુભૂતિ પ્રગટ થાય। અદભુત અનુભવ દશા સિદ્ધ જેવો અંશ પ્રગટ થાય છે। જાગૃત દશા છે, રાગ છૂટી ગયો શૂન્ય દશા નથી, જાગૃત દશા છે। જડ જેવો નથી હો ગયા, હા જડ જેવો નથી થઈ ગયો, બહારનું જાણવાનું છૂટી ગયો ને રાગ છૂટી ગયો એટલે જડ જેવો થઈ ગયો, કઈ જાણતો નથી એવું નથી। પોતાનું વેદન પોતાને પ્રત્યક્ષ છે, કેવળ જ્ઞાની પૂર્ણ પ્રત્યક્ષ છે, પોતે પોતાને જાણે બીજાને જાણે એનું જ્ઞાન પ્રત્યક્ષ થઈ ગયું છે। અને એને મન પણ મનના વિકલ્પો સારો બધા અંશ રાગના અંશ મૂળમાંથી ક્ષય થઈ ગયા છે, અને રાગના અંશ મૂળમાંથી ક્ષય નથી થયા પણ અમુક અંશે છૂટી ગયો એટલે જાગ્રત દશા છે, સ્વાનુભૂતિની દશા છે। પોતે પોતાની અનુપમ અદભુત દશાને વેદે છે કે જેને બહારની કોઈ ઉપમા આપી શકાતી નથી। ચૈતન્ય સ્વાનુભૂતિને બહારની કોઈ ઉપમા લાગુ પડતી નથી, અદભુત અનુપમ દશા છે। પ્રાપ્ત કરી લે અને મનુષ્ય પ્રાપ્ત ન કરે તો મનુષ્યમાં કઈ વધારે બુદ્ધિ હોય તો વધારે અટવાતો જાય, કોણ પ્રાપ્તિ કરે એવું કઈ નથી। મનુષ્ય વધારે અટકાવે એના પંચમ કાળમાં એવી યોગ્યતા વાળા જીવો છે કે એને દુર્લભ થઈ ગયું છે, મનુષ્ય વધારે અટવાય એવું નથી। એ અત્યારે દેઠ કોઈ કરી શકતો નથી, બધાને દુર્લભ થઈ ગયું છે અને મનુષ્યોને દુર્લભ થઈ ગયું છે। ચોથો કાળ જે સુલભ કાળ હતો, માણસ જીવોની પાત્રતા વધારે ઉગ્ર હતી, પાત્રતા એવા પાત્રતા વાળા જીવો હતા, સાક્ષાત ભગવાનનો યોગ હતો, સાક્ષાત કેવળ જ્ઞાનીનો યોગ હતો ચોથો કાળ, અને જીવો પણ એવા તૈયારી વાળા હતા એટલે મનુષ્યોને તો કેટલાને થાય પણ તિર્યન જેવાને પણ થાય એવો કાળ હતો। મનુષ્યોને તો ક્ષણ ક્ષણમાં જલ્દી થઈ જતો પણ દેટકા જેવા તિર્યંચોને પણ થતું હતું એવો એ કાળ, સુલભ કાળ ને એવા પાત્રતા વાળા જીવો અહીં જે જન્મે એ અમુક પાત્રતા એવી જ લઈને આવે છે કે જેને બધું દુર્લભ થઈ પડે છે, એટલે મનુષ્યોમાં એટલી તૈયારી નથી ને અત્યારે તિર્યંચોમાં તો તૈયારી જરાય દેખાતી નથી। અત્યારે તિર્યંચોમાં સમજવું ને બહુ મુશ્કેલ છે, અત્યારે મનુષ્યોને દુર્લભ તો તિર્યંચોને દુર્લભ છે। ચોથા કાળમાં મનુષ્યોને તો ઘણાને થતું અને તિર્યંચોને પણ થતું બધાને થતું। પૂરા હોતા હૈ કેવળ જ્ઞાન, ચારિત્ર હોતા હૈ તબ કેવળ જ્ઞાન, પૂર્ણ કેવળ જ્ઞાન કી પ્રાપ્તિ હોતી હૈ, મોક્ષ માર્ગ સમ્યક દર્શન થી શરૂ હોતા હૈ। સુબહ 2:32 વાગે દેવી થી કાઉન્સિલ મેં ગુરુદેવ કે 2:32 વાગે
तो उसके अंतर्गत आ जाएगी वास्तव में सम्यक दर्शन की अपेक्षा से मोक्ष मार्ग सम्यक दर्शन जब हुआ तब मोक्ष मार्ग सर्व होता है। चारित्र की अपेक्षा से केवल ज्ञान की प्राप्ति होती है, पूर्ण होता है पीछे। अंश तो पहले प्रकट होता है, पहले अंश प्रकट होता है, पूर्णता चारित्र तब होता है, मार्ग सर्व हो जाता है। और साक्षात मोक्ष मार्ग केवल ज्ञान की अपेक्षा है, चारित्र की अपेक्षा है, मोक्ष मार्ग मुनि की दशा में होता है। रुचि तो अपने करने पड़ते है, रुचि बाहर की रुचि लगी है, आत्मा की महिमा नहीं आती या आत्मा को पिछाने का विचार नहीं करते या आत्मा की महिमा नहीं आती, रुचि कहाँ से लगे, महिमा सब बाहर की है। कोशिश करते है तो भी पूरी कोशिश नहीं होती, कारण थोड़ा देते कार्य कहाँ से आवे। जीव का महिमा कैसे आ रहा है आत्मा की, विश्वास कैसे बैठे आत्मा का, बिल्कुल विश्वास में आत्मा का स्वभाव को पिछाने तो विश्वास में बाहर देखे तो बाहर क्या, भीतर में देखे तो क्या, शांति नहीं है, आकुलता आकुलता लगती है, आकुलता लगे तो सुख कहाँ है, सुख सुख करते ही सुख बाहर से मिलते नहीं, सुख तो भीतर में आत्मा में होता है, आत्मा में सुख होता है। इसे प्रतीत करनी चाहिए, ऐसा निर्णय करना चाहिए, स्वभाव को पिछानना चाहिए, सब नक्की करना चाहिए, तब हो सकता है। बाकी बाहर तो बोध करते ही पर भीतर में शांति आकुलता लगते तो आकुलता के आत्मा का स्वभाव नहीं है, ये शांति सुख आत्मा का स्वभाव है, इसमें विचार करके निर्णय करना चाहिए। सुख स्वभाव को देखे तब सुख की महिमा आए, दुख लगे संसार से तब आत्मा की रुचि लगे, आत्मा में सब बड़ा है, आत्मा अनुपम तत्व है, आत्मा अद्भुत तत्व है, सब जगत के विभाव से भिन्न आत्मा कोई अद्भुत तत्व अनुपम, इसका आश्चर्य लगना चाहिए, इसकी महिमा लगनी चाहिए, तब हो सकता है। एक एक बोल में बहुत आया वेंद्र वर्तमान आपके किताब में, एक एक बोल में महिमा भरी हुई है। ऐसी स्वानुभूति सम्यक दर्शन ए आत्मा की अपूर्वता अद्भुत अनुपम सम्यक दर्शन चक्रवर्ती ग्रस्ताश्रम में हुए तो भी आत्मा की स्वानुभूति होती है। ऐसा ऐसा है पीछे इसकी पूर्णता करने के लिए और मुनि दशा की चारित्र कम है तो पूरी लीनता नहीं होती, लीनता मुनि दशा में होती है, इसलिए मोक्ष मार्ग वहाँ से शुरू हो जाए, सम्यक दर्शन की अपेक्षा पहले शुरू हो जाए, शुरुआत तो वहाँ से होता है, भव का अभाव हो जाता है सम्यक दर्शन। ये तो अपूर्व है, आत्मा अनुपम अपूर्व है, इसकी महिमा आवे, इसकी लगनी लगे, तब हो सकता है। सर्व समर्पण करे तब आत्मा, हाँ सर्व इधर उधर कहाँ कहाँ रुक जाते है, पर की महिमा आते है, आत्मा की महिमा आती नहीं, आत्मा को सर्व समर्पण कर दे, बस आत्मा ही कोई अपूर्व अलौकिक वस्तु, इसको बताने वाला गुरुदेव तो अपूर्व वाणी वर्षा था, उनका तो उपकार कोई जीवन में नहीं भुला, ऐसा वर्षों शुद्ध वाणी वर्षा ऐसे अपूर्व मार्ग बताया, तो ऐसे आत्मा को अपूर्व मुक्ति का मार्ग सबको जगाया, सबको आखा हिंदुस्तान में सबको जगाया, सब रुचि बाहर में थी क्रिया में, सब भीतर में, भीतर में मोक्ष का मार्ग है, गुरुदेव बहुत समझाया। कर्ता बुद्धि नायक को पिछाने तब कर्ता बुद्धि टूटती है, जो नायक में ज्ञाता ही हूँ, एक ज्ञाता का विश्वास आना चाहिए, ज्ञाता की प्रतीत आना चाहिए कि मैं एक नायक हूँ, मैं तो जानने वाला, मैं तो उदासीन ज्ञाता ही हूँ, पर को मैं कर नहीं सकता हूँ, पर तो स्वतंत्र द्रव्य है, कुदरत द्रव्य गुण पर्याय इसका स्वतंत्र है, इसका गुण पर्याय सब स्वतंत्र है, कोई को मैं फेर भी सको ऐसी शक्ति मेरे में नहीं है, सबका पूर्ण पाप के उद्देश्य से चलता है, तो भी मैं करूं करता है, मैं तो नायक हूँ, नायक की प्रतीत आवे, नायक का विश्वास आवे, तब हो सकता है। कर्ता बुद्धि टूटे, मैं इतना सत्य परमार्थ कल्याण जितना एक ज्ञान है, बस एक नायक ज्ञान में इसके नायक इसमें संतुष्ट था, इसमें तृप्त था, इसमें जो तो अंदर अनुपम सुख प्रकट,
इसमें ज्ञान मात्र आत्मा में संतुष्ट हो जाए। सत्संग के महत्व सत्संग समागम का महत्व बताते हैं, राजेंद्र जी बताते हैं इसको कुछ महत्व। सत्संग अनाधिकार से ये अपना पुरुषार्थ संबंध है तो बाहर असत्संग में ये सब ऐसा परिणाम के असर सत्संग में यथार्थ विचार करने ऐसा साचा साचु तत्व समझवाना योग मिले साची वाणी मिले इसलिए विचारने का अपने को प्रयत्न था। ये सत्संग का महत्व और सत्संग में तो विचार ऐसे पुरुषार्थ मंद है जहाँ तहाँ विचार चला जाता है और निर्णय न हो सकता है। मतलब जिसने मार्ग समझा है जो मार्ग गुरुदेव बताते थे वो मुमुक्षु वांचन यथार्थ बात करते हैं तो परिणाम इसमें जाए तो विचार करे रुचि बधे ऐसा सब कैसे मैं आत्मा को प्राप्त करूँ ऐसा सत्संग तो सत्संग में हो सकता है। और सत्संग मैंने अंदर में तड़प लगे तो अपने तड़प लगे लगने लगे तो सत्संग तो सत्संग में जाए नहीं तर तो कुटुम्ब में सब ऐसे व्यापार धंधा इसमें परिणाम तो ऐसे ऐसे चला जाता है। गुरुदेव ने बहुत दिया कर गए वो तो अब भी देखे तो कन कन में देख देख करके आंसू बहते हैं सुबह से कि क्या गुरुदेव आज चारों तरफ से कितनी करुणा सारा भारत उलझता था उठने यहाँ पे पिस्तालीस वर्ष यहाँ रहकर सब कण कण में गुरुदेव सब इसमें विराजते थे स्वाध्याय सब गुरुदेव की वो विराजता था तब सब कोई अलौकिक सब देखते और देखा है गुरुदेव तो देखा है से उनका पुरुषार्थ करे ये जीत को सुधरे आत्मानुभूति नो स्वाद के आत्मानुभूति नो स्वाद ही कोई ये नहीं इसकी उपमा नहीं हो सकती। आत्मानुभूति की कोई उपमा नहीं है तो अनुपम तत्व है इसको इसको कोई ये जड़ पदार्थ की उपमा चैतन्य को मिल नहीं सकती। ये विभाव का कोई राग का कोई देवलोक का देवों का कि कोई की उपमा इसको नहीं लागू होती। ये तो अनुपम है तो चैतन्य तो कोई आश्चर्यकारी तत्व है इसका स्वाद अनुपम इसकी चैतन्य इसका ज्ञान अनुपम ये अगाध ज्ञान से भरपूर एक समय में लोकालोक को जानने वाला ऐसी अनंत शक्ति अनंत गुणों से भरपूर अद्भुत अनुपम आनंद गुण से भरपूर एक ये सब बोलने में के उपमा में नहीं आता वो तो राज स्वाद चखा वही जाने है दूसरा नहीं जान सकता उपमा नहीं हो सकती। तो अनुपम अमृत स्वाद के अनुपम उपमा नहीं होती क्या विकल्प टूट गया निर्विकल्प स्वरूप आत्मा में लीन हो गया ये वो इसका स्वाद वो ही जानते है। जगत दुनिया से कोई अलग ही दूसरी दुनिया में चला जाता है अलौकिक जीवन है में भी ये स्वानुभूति हो सकती है सम्यक दर्शन हो सकता है। इस जीव को भाव संवर कैसे प्रकट हो भाव संवर तो ये सबका एक ही मार्ग है सबका एक ही जब नायक को पिछाने तब संवर होता है एक ही बात है सबकी मुक्ति का मार्ग एक है समर का मार्ग निद्रा का मार्ग सम्यक दर्शन सबका मार्ग जो मार्ग सम्यक दर्शन का वो ही मार्ग चारित्र का सो ही सब एक ही मार्ग है दूसरा नहीं है कोई एक में कोई दूसरा मार्ग दूसरा में दूसरा मार्ग नहीं आत्मा ज्ञायक को भेद ज्ञान कर भेद विज्ञान तो सीधा सीधा एक भेद सिद्ध हुआ थे भेद विज्ञान से हुआ नहीं हुआ थे भेद विज्ञान के अभाव से नहीं हुआ एक ही मार्ग भेद विज्ञान कर आत्मा को पिछाने द्रव्य पर दृष्टि कर बस नायक को न्यारा जाने नायक की न्यारी परिणति क्षण क्षण में न्यारा खाता पीता सुता स्वप्न मन न्यारा न्यारा रहे ये स्वानुभूति प्रकट हुए तब भाव संवर होता है तब इसमें विशेष लीनता हो तो विशेष निद्रा होती है
ये सम्यक दर्शन अमुक अंश में विशेष लीनता हो तब चारित्र दशा होती, मार्ग तो एक ही है, दूसरा कोई मार्ग नहीं है। दूसरा गोत इतना, दूसरा इतना, दूसरा एक आत्मा को पिछाने सब आ जाता है, और सबको पिछाने आत्मा को नहीं पिछाने तो कुछ जाना नहीं है। एक आत्मा को पिछाने इसमें सब आ जाता है, आत्मा को जाना यानी सब जाना, और आत्मा को नहीं जाना तो ग्यारह अंग का ज्ञान हुआ तो फिर कुछ नहीं हुआ। आगमनन पर इसका अर्थ ऐसा नहीं कि ज्यादा खूब जाने तो मुक्ति का मार्ग हो सकता है, हम प्रयोजन भूत जाने तो भी आत्मा का स्वभाव प्रकट होता है, आगमनन होता है। भगवान की वाणी, भगवान ने क्या किया, सुन शास्त्र में आते है, आगमनन आते है। विशेष जाने तो अच्छा है, थोड़ा जाने तो भी हो सकता है। शिव भूति मुनि कुछ जानता नहीं था, एक शब्द का ज्ञान भी भूल जाता था, मार उस मार से राग द्वेष करवन गुरु ये किद भूल गया तो मास तो सो गया, तो इसका भाव समझ लिया कि बोली भाई दाल ने खोतरा जुदा कर देते तो ऐसा मेरा गुरु ये किया कि आत्मा भी न रे विभाव भी नहीं, इसका भेद ज्ञान करके अंतर में उतर गया, मूल प्रयोजन भूत तत्व को जाने। माता जी ने अमृत वाणी।